बारिश। न जाने कितने साल बीत गए, न जाने कितने बारिश बह गई, लेकिन वो पुरानी वाली फील अभी नहीं आती। वो जो बारिश की बूंदे थी ना, जिस पे भीगे थे हम, वो बूंदे अभी तो यादों के पन्नों पे सजा के है रखी। तब तुम सिर्फ मेरे थे, सिर्फ मेरे। पर अब ये सब बीत चुका है। बारिश तो होती है, पर उसमें तुम्हारी यादें बहकर आती हैं। अभी के बारिशों में वो पुरानी वाली फील नहीं आती है।